अस्सलाम वालेकुम, शानी के किचन में आपका वेलकम है। आज हम आपको सिखाएंगे शवारमा सॉस। उसके लिए हमें चाहिए 3 चम्मच चीनी के, आधा चम्मच नमक का, आधा चम्मच काली मिर्च, 3 तुरियां लहसुन की और 3 सब्ज मिर्चें और 1 लीटर ऑयल। विनीगर हम एंड पे डालेंगे, वो 3 चम्मच आपने डालना और 3 अंडे। अब हम डालने लगे हैं 3 अंडे। उसके बाद 3 चम्मच चीनी के, आधा काली मिर्च का, आधा चम्मच नमक का और 3 तुरियां लहसुन की। और आप तो इसके बीच में से काट लेना आपने। ये देखना, मशीन चलेगी, थोड़ा शोर होगा। आपने बिल्कुल बारीक सी लेयर बनानी है। ये देख, और आपने बिल्कुल बारीक सी हल्की सी लेयर बनानी है। ये देखें, शोर है, आवाज नहीं आएगी मेरी। बिल्कुल बारीक सी लेयर बनानी है। ये देखें, थिक हो रही है। ये होगा। ये देखा, अब थिक हो रही है। और एंड पे आपने डालना विनेगर, कोई भी अच्छी सी कंपनी का ले लें। और आपने बड़ा 1 चम्मच डालना है। ये देखो, ये देख लें, थिक हो गया। ये अब हमारी शवारमा सॉस तैयार है। ये देखें, ये देखें, शवारमा सॉस अब तैयार है, बिल्कुल थिक है, बहुत अच्छा टेस्ट है। ये देखें भाई, बहुत ही माशाल्लाह अच्छा टेस्ट है। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर का बटन ज़रूर दबाएं। और आपको नई नई वैरायटी इंशाल्लाह ताला आगे देता रहूँगा। ये देखें, बहुत अच्छी वैरायटी।